Hi everyone, welcome, good evening. I am your mentor Arpita Sharma at Super Kalam. Today we are starting with some very important current affairs related topics on Indian economy. Hum sabko pata hai, Indian economy can get quite tricky when it comes to prelims. Why? Because Indian economy is 100% based on conceptual understanding. Agar aapke concept strong hai, तो इंडियन इकोनॉमी में आपको कोई गिरा नहीं सकता. नाउ फॉर दैट आई हैव फ्यू ट्रिक्स फॉर ऑल ऑफ यू. मेक श्योर दैट यू आर प्रैक्टिसिंग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस. सुपर कलाम के पास सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं. आपको करना क्या है, डेली ऑन एवरी टॉपिक, वेदर इट इज पब्लिक डेट और डेफिसिट, करंट अकाउंट डेफिसिट, ओबीबीज, और वेदर इट इज अबाउट इन्फ्लेशन, रेपो रेट, रिवर्स रेपो रेट, यू नीड टू प्रैक्टिस पीवाईक्यूज विद सुपर कलाम. आई शो यू हाउ. And second, you have to attend this current affair ka session with me. Mere saath ye session Monday, Thursday ko attend karna hi karna hai aapko. To current affair strong ho jayenge. And after this session, you need to, solve the homeworks that I'll provide you in the description box in the comment section. Third step would be to revise. Jitna back and forth revision ka karoge, trust me, aapko, aapke concepts ko koi hila nahi sakega. Indian economy se 18-20 marks directly aa rahe hai bhai. हम इसको इतना तो अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम लूज आउट करें, राइट? आर यू ऑन दिस विद मी? ओके, सो लेट्स बिगिन. आई विल ट्राई कि जितने भी करंट अफेयर्स में कॉन्सेप्ट्स आए हैं उनको हम पढ़ें और सिंप्लीफाई करें, ठीक है? चलो लेट्स गेट स्टार्टेड देन. सो द फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट वी आर स्टार्टिंग विद इज द इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट 2024. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट रिपोर्ट्स एंड इंडेसेस, यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट दीज रिपोर्ट्स एंड इंडेसेस, ये कौन पब्लिश करता है. The first question that UPSC will ask is, who is publishing these reports and indices? Second question that UPSC can ask is, what were the highlights of these reports? क्या reveal किया गया reports के अंदर? यही दो चीजें important होती हैं. और क्या important होता है? What is the purpose of the report? Who published it? When is it published? And what are the highlights? ये चार चीजें आपको याद रखनी है. Always remember, whenever you come across any report, confusion करना ही नहीं है life में. India Employment Report 2024 basically talks about the employment condition in India. Finally, ये बताया गया कि हमारी जितनी भी youth है ना भारत में, almost 83% unemployed हैं. That is a very serious, thing that has been published in this report. और इस report को publish किसने किया है? Institute for Human Development, जिसको IHDB बोलते हैं, and International Labour Organization, ILO. ILO के ऊपर काफी questions PYQs में पूछे गए हैं. तो आप Super Kalam पर जाएंगे, ठीक है? You will go to Super Kalam, and on Super Kalam, I'll ask कि give me one MCQ on International Labour Organization, okay? Because every organization which is in news, we need to practice questions on them. Jitne questions, MCQs, hum organizations ke upar practice karenge, our retention of the knowledge on those organizations will increase multifolds. Hai na? For example, we have this question. Consider the following statements regarding International Labour Organization and India's role in it. Because it is an international organization, IR mein aa jata hai. India is a founding member of ILO. ILO has declared India as a non-priority country for its technical cooperation programs. India has ratified all 8 of the ILO's fundamental conventions. ऐसा करते हैं, none of the above mark करके देखते हैं, ठीक है? अब देखो question कैसा पूछा है Super Kalam ने, how many of the statements? यहाँ पर आप elimination नहीं कर पाओगे. This is a kind of question where you cannot eliminate if you do not have control over the factual understanding, है ना? अब ये question गलत है. मतलब आंसर मेरा गलत है. कैसे? स्टेटमेंट वन इज करेक्ट, ओनली वन स्टेटमेंट इज करेक्ट, द नेक्स्ट टू स्टेटमेंट्स आर रॉन्ग. आईएलओ ने इंडिया को नॉन प्रायोरिटी नेशन में नहीं डाला है, बिकॉज रिपोर्ट्स आर कमिंग इन. यार अगर नॉन प्रायोरिटी नेशन होते तो रिपोर्ट कैसे आती जो हमने जस्ट अभी पढ़ी है, है ना? इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट, इफ वी वर नॉन प्रायोरिटी बेस्ड नेशन, है ना? नाउ हियर वॉट यू कैन डू इज आफ्टर प्रैक्टिसिंग एवरी क्वेश्चन ना, गो टू द प्रोग्रेस बार. ऊपर टॉप पर जाओगे आप, प्रोग्रेस बार पे आप करोगे क्लिक. व्हेन यू क्लिक ऑन द प्रोग्रेस बार, यू विल गेट टू नो योर लीडरशिप. आपकी लीडरशिप क्या है अभी एंड आपकी रैंक्स क्या है, ये आपको पता चलेगा आपके प्रोग्रेस बार में. यहाँ पर हमने प्रोग्रेस बार में क्लिक किया और देखो 24 MCQs अब तक प्रैक्टिस किए हैं, एंड दीज आर द स्टूडेंट्स हु आर ऑन द टॉप राइट नाउ, एंड इनकी एक्यूरेसी लेवल भी आप देखने को आपको मिल सकती है, राइट?
सो सेम अप्लाइज टू यू ऑल्सो. वेन एवर यू आर प्रैक्टिसिंग, हर टॉपिक हर कॉन्सेप्ट के बाद सुपर कलाम पर जाकर प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन. नाउ दिस इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट बेसिकली इट इज बेसिकली द IHT पब्लिशेस मेनी रिपोर्ट्स, बट द थर्ड ऑन इन द सीरीज ऑफ पब्लिकेशन बाय IHT इज इंडिया एम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट. ओके, एनुअल रिपोर्ट है, साल में एक बार आती ही आती है. और IHT इंस्टीट्यूट क्यों स्टैब्लिश किया गया था 1998 में? सोसाइटी को मोर इंक्लूसिव बनाने के लिए. बिकॉज इफ वी नो अबाउट द एम्प्लॉयमेंट स्टेटस वी कैन वर्क ऑन इट. जब तक हमें कमियां पता नहीं चलेंगी हम काम नहीं कर पाएंगे. सिमिलरली इन दिस रिपोर्ट व्हाट वाज हाईलाइटेड अपार्ट फ्रॉम बीइंग अनएम्प्लॉयड या एम्प्लॉयमेंट फोर्स इतना ज्यादा है, उसके अलावा और क्या पता चला? कि इवन द लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट डेटीरियोरेटेड केम डाउन, इवन द वर्कर पॉपुलेशन रेशियो केम डाउन. इवन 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 अगर आप देखोगे कैजुअल लेबर्स की जो वेजेस है वो भी बहुत ज्यादा अपवर्ड ट्रेंड नहीं देखने को मिला है, एक मॉडेस्ट बैलेंस्ड अपवर्ड ट्रेंड देखने को मिला है. बट यस, द लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट 2019 के बाद थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है, अ वेरी मॉडेस्ट अपटिक हैज बीन सीन. ओके, अब यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ना, विच इज लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट. क्या होता है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट? अगर हम लेमैन के टर्म में देखें तो कितनी लेबर पार्टिसिपेट कर रही है एक नेशन में गिवन अ स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम, है ना? बट अगर हम इसकी एक स्पेसिफिक डेफिनेशन के बारे में पढ़ें, सो आई विल आस्क सुपर कलाम ओनली एक्सप्लेन लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट. ओके, लेट्स सी कि होता क्या है आखिर लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट. इट इज अ मेजर दैट रेफर्स टू द प्रपोर्शन ऑफ वर्किंग एज पॉपुलेशन दैट इज ईदर एम्प्लॉयड और एक्टिवली लुकिंग फॉर वर्क. सबसे इंपॉर्टेंट की टर्म हियर इट इज द मेजर ऑफ प्रपोर्शन ऑफ वर्किंग एज पॉपुलेशन. वर्किंग एज में आना चाहिए, ठीक है, जो जो या तो एम्प्लॉयड है अभी या फिर काम ढूंढ रही है. एंड इट इज कैलकुलेटेड हाउ? बाई डिवाइडिंग लेबर फोर्स, यानी कि वो लोग जो एम्प्लॉयमेंट ढूंढ रहे हैं या एम्प्लॉयड हैं, बाई डिवाइडिंग टोटल वर्किंग एज पॉपुलेशन. वेरी कॉमन सेंस बेस्ड यू नो कैलकुलेशन इज इन्वॉल्व. तो इससे क्या पता चलता है? इकोनॉमी की हेल्थ कैसी है, लेबर मार्केट की हेल्थ कैसी है, ये समझ आता है हमें LFPR के थ्रू. ठीक है, यहाँ तक पॉइंट सबको क्लियर हो गया? ऑल राइट, कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, PM गति शक्ति इनिशिएटिव. 2021 अक्टूबर में लॉन्च हुआ था ये इनिशिएटिव. बेसिकली इट इज अ पार्ट ऑफ आर गोल ऑफ मेकिंग इंडिया अ $5 trillion इकोनॉमी. अब इसका नेशनल मास्टर प्लान निकल कर आया है. इट बेसिकली फैसिलिटेट्स लास्ट माइल कनेक्टिविटी. अब एम क्या है PM गतिशक्ति इनिशिएटिव का? सबसे पहले एम तो ये है कि हमें कार्गो कैपेसिटी को बढ़ाना है. पोर्ट्स जो है ना, जो कार्गो हैंडल करती है, कार्गो हैंडल करने की कैपेसिटी बढ़ानी है, कार्गो मूवमेंट को हमें इंक्रीज करना है एंड स्मूथ बनाना है. एंड अनदर इंपॉर्टेंट एम इज टू प्रोवाइड मल्टी मोडल कनेक्टिविटी. मल्टी मोडल कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी बाय एयर, बाय रोड, बाय वाटर, मल्टी मोडल कनेक्टिविटी. एंड फॉर दैट वी विल नीड टू व्हाट? स्ट्रेंथन आवर इंफ्रास्ट्रक्चर, है ना, ऑफ वेरियस इकोनॉमिक जोन्स. तो यहाँ पर एक की टर्म आया है इकोनॉमिक जोन्स. क्या होता है इकोनॉमिक जोन्स? बेसिकली दीज आर दोज क्लस्टर्स जहां पर जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है दैट इज गोइंग ऑन, वेदर इट इज इन फॉर्म ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, प्रोवाइडिंग सर्विस एटसेट्रा. कोई भी ऐसा क्लस्टर, कोई भी ऐसा जोन जहां पर इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही हो, एंड इकोनॉमिक एक्टिविटी भी कोई सिंगल एक्टिविटी नहीं, ग्रुप ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज आर गोइंग ऑन, वेयर वैल्यू एडिशन इज गोइंग ऑन, दो जोन और एरिया आर नोन एज इकोनॉमिक जोन्स. तो मल्टी मोडल कनेक्टिविटी इन डिफरेंट इकोनॉमिक जोन्स बढ़ाने के लिए PM गति शक्ति इनिशिएटिव लॉन्च किया गया. यहां तक पॉइंट सबको क्लियर हो गया? वेरी गुड. नाउ दिस पर्टिकुलर इनिशिएटिव हैज 6 पिलर्स. पहला पिलर है कि मास्टर प्लान्स बनाए. देखो यहां पर लिखा हुआ है ना, मास्टर प्लान, नेशनल मास्टर प्लान बनाया जाए. नेशनल मास्टर प्लान मींस सच काइंड ऑफ मास्टर प्लान व्हिच विल कनेक्ट ऑल द मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन. वन मास्टर प्लान टू कनेक्ट द एंटायर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ इंडिया. देन सभी मिनिस्ट्रीज के साथ, मिनिस्ट्रीज को इंटीग्रेट किया जाए, उनके साथ प्लान किया जाए, उनके साथ कोऑर्डिनेट किया जाए, सारा डेटा डेटाबेस एक जगह बनाया जाए, है ना. सो दीज आर द डिफरेंट पिलर्स ऑफ PM गति शक्ति इनिशिएटिव. गति का मतलब क्या होता है? स्पीड. ठीक है, पॉइंट क्लियर हो गया? यहीं से समझ आ जाता है दैट इट इज रिलेटेड टू ट्रांसपोर्ट. ओके, नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड. अभी इसके बारे में तो न्यूज़पेपर में और DNA क्लास में हम सब ने पढ़ा है, कोची वाटर मेट्रो. ठीक है, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट कोची वाटर मेट्रो, ये साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से भी इक्वली इंपॉर्टेंट है.
व्हेन वी टॉक अबाउट कोची वाटर मेट्रो, रिमेंबर कि इसमें कौन सी बैटरीज यूज हो रही है. वाटर मेट्रो है तो बैटरीज यूज हो रही होंगी पानी पे रन करने के लिए, है ना. सो बेसिकली इट यूजेस लिथियम टिटनेट ऑक्साइड बैटरीज जिनको 15 मिनट में ना चार्ज किया जा सकता है. इट कैन बी चार्ज विद इन 15 मिनट्स एंड इट इज कमर्शियली एक्सेसिबल. इट इज ऑल्सो सेफ, कमर्शियली एक्सेसिबल भी है, सेफ भी है. और कहाँ पर इसको किया जा रहा है लॉन्च? केरला में, कोची में किया जा रहा है ना, केरला में इट इज गेटिंग लॉन्च. इट इज इंडियाज फर्स्ट वाटर बेस्ड मेट्रो, है ना. इजंट इट एक्साइटिंग. और हमारे प्राइम मिनिस्टर ने इसको फॉर्मली इनॉग्रेट भी कर दिया है. एंड अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कि कोची वाटर मेट्रो को फ्रांस का अवार्ड भी मिला है. व्हाट इज दैट अवार्ड? बेस्ट कमर्शियल पैसेंजर इलेक्ट्रिक बोट इन द वर्ल्ड का अवार्ड, विच इज ऑल्सो नोन एज गिसेस अवार्ड. ओके, सो अगेन दिस इज अनदर इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट व्हेन इट कम्स टू योर इंडियन इकोनॉमी एंड साइंस एंड टेक्नोलॉजी. दोनों ही पर्सपेक्टिव से ये काफी इंपॉर्टेंट है. एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है कोची वाटर मेट्रो का जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी. बेसिकली इट इज एन इंटीग्रेटेड फेरी वाटर सिस्टम. केरला के ग्रेटर कोची रीजन में इसको लॉन्च किया गया और ये बेसिकली इट विल कनेक्ट कोचीज 10 आइलैंड. 10 आइलैंड्स है वहां पर, 10 आइलैंड कम्युनिटीज है सॉरी वहां पर, जिनको कनेक्ट किया जाएगा. अब आप देखोगे लास्ट माइल कनेक्टिविटी के ऊपर हमारी गवर्नमेंट कितना काम कर रही है, चाहे वो कोची वाटर मेट्रो हो या वो पीएम गतिशक्ति इनिशिएटिव हो, है ना. नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल. ये आर्टिकल हमारे बजट से लिया गया है. बजट पास हुआ था उसी के ऊपर आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट भी पब्लिश की है, विच इज नोन एज स्टेट फाइनेंसेस स्टडी ऑफ बजट 2023-24. So here, several things have been, highlighted about the budget. Budget जो announce किया गया, interim budget आया था इस बार तो because of elections, there were several highlights over the budget that were announced. ठीक है, and those highlights हम भी analyzed by RBI. तो RBI एक annual report निकालता है, हर साल budget को analyze करता है, चाहे वो interim budget हो या normal budget हो. इस बार की report का theme है revenue dynamics and fiscal capacity of Indian states. हमारे रेवेन्यू शेयरिंग कैसे होती है नेशन में, ठीक है, हाउ द रेवेन्यू शेयरिंग इज डन बिटवीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट. एंड एनके सिंह कमेटी की रिकमेंडेशन भी है. सो बेसिकली हेयर देयर इज वन पॉजिटिव थिंग अबाउट दिस रिपोर्ट. दिस रिपोर्ट सेज दैट टैक्स बायोन्सी हैज इंक्रीज्ड. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ टैक्स बायोन्सी? दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स. टैक्स बायोन्सी का मतलब क्या होता है? इट मीन्स रिस्पॉन्सिवनेस ऑफ टैक्स रेवेन्यू रिसीट. हमारा जो टैक्स रेवेन्यू होता है ना, टैक्स से जो रेवेन्यू रिसीट्स आते हैं, हमारी नेशनल इनकम में जो चेंज हुआ है, जीडीपी में जो चेंज हुआ है, उससे उस चेंज के प्रति कितना रिस्पॉन्सिव रहा है हमारा टैक्स रेवेन्यू रिसीट, बढ़ा है कि कम हुआ है, वो टैक्स बायोन्सी में आता है. एंड यहाँ पर इंक्रीज हुआ है जब से जीएसटी को इंप्लीमेंट किया गया है. टैक्स मतलब टैक्स रेवेन्यू रिसीट हैज इंक्रीज बिकॉज ऑफ द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ जीएसटी. दैट इज द मीनिंग. तो ये मीनिंग समझना जरूरी है व्हेनेवर यू आर स्टडिंग इंडियन इकोनॉमी. समझे मेरी बात? वैसे तो अगर आप देखोगे कैपिटल आउटले हमारा इंक्रीज हुआ है ना, जो बजटेड हमने बनाया था वो इंक्रीज ही हुआ है. प्लस एनके सिंह कमेटी ने भी ये रिकमेंडेशन दिया था कि कंबाइंड डेट टू जीडीपी रेशियो सेंट्रल स्टेट का कंबाइंड जो है वो कम हुआ है 60%. अब यहां पर यही क्वेश्चन है कि भैया ये डेट टू जीडीपी रेशियो क्या होता है? डेट टू जीडीपी रेशियो, ठीक है, देखते हैं डेट टू जीडीपी रेशियो का मतलब क्या होता है, बिकॉज दिस इज गोइंग टू बी इम्पॉर्टेंट. जब भी आप कोई भी टॉपिक पढ़ो उस टॉपिक को सुपर कलाम के साथ समझना भी है. सो इट इज अ फाइनेंशियल मेट्रिक और पैरामीटर. क्या करता है ये? कंट्री की टोटल गवर्नमेंट डेट जो है, जो उधारी है कंपनी कंट्री की, ठीक है, गवर्नमेंट की, उसको कंपेयर करता है जीडीपी से. कितना हम कमा रहे हैं, नेशनल इनकम कितना है जितना हमारा डेट है उसके कंपेरिजन में. कैसे कैलकुलेट होता है? टोटल अमाउंट ऑफ कंट्रीज नेशनल डेट विल बी डिवाइडेड बाय जीडीपी, देन उसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो परसेंटेज में आ जाएगा डेट टू जीडीपी रेशियो. ठीक है, यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया, बहुत सिंपल था, है ना. इसी के ऊपर आप एक एमसीक्यू भी प्रैक्टिस कर सकते हो. तो मैं तो होमवर्क दूंगी आपको. गिव मी वन एमसीक्यू ऑन डेट टू जीडीपी रेशियो. ठीक है, अब यहां पर इंस्टेंटली आप एक क्वेश्चन प्रैक्टिस करके अपनी प्रोग्रेस को यहीं पर ही खत्म करना. ठीक है, अपने प्रैक्टिस अपने रिवीजन को यहीं खत्म करना और अपनी प्रोग्रेस बार में रिपोर्ट भी देख सकते हो. राइट, पॉइंट क्लियर हो गया यहाँ तक. चलो आगे बढ़ते हैं. नाउ दिस इज अगेन इम्पॉर्टेंट. हमेशा याद रखना ये रिपोर्ट्स, दीज सर्वेज, दीज आर इम्पॉर्टेंट. IMF ने भी रिसेंटली एनुअल आर्टिकल 4 कंसल्टेशन रिपोर्ट निकाला है, wherein it talks about the public debt to GDP ratio, जो हमने just now यहाँ पर पढ़ा था, which RBI also talked about. Now you must have a clarity of what is debt to GDP ratio. ठीक है, public का debt बात हो रही है अब यहाँ पर in comparison with the GDP. ठीक है, public debt divided by GDP into 100, it has increased.
81% इंक्रीज हुआ था 2005-06 में, वापस 81% हो गया 2022-23 में, ठीक है? तो ये पॉइंट याद रखना है आपको, 2021-22 पे इंक्रीज हुआ था, देन वापस से इट हैज गॉन बैक टू 81% इन 2020-23 एज वेल। पब्लिक डेट के ना दो कंपोनेंट्स होते हैं, या तो हम बाहर से डेट लेते हैं या हमारे इंटरनल डेट्स होते हैं, मार्केट से सिक्योरिटीज उठा ली, या मार्केटेबल सिक्योरिटीज, नॉन मार्केटेबल या मार्केटेबल सिक्योरिटीज, दे विल बी अ पार्ट ऑफ इंटरनल डेट। एक्सटर्नल डेट मतलब एक्सटर्नल इंस्टीट्यूशन से जब हम पैसा लेते हैं, आईडीए से, एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक से ले लिया, ठीक है, वो एक्सटर्नल डेट में आ जाएगा। ऑल राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपको ये कॉन्सेप्ट कभी भूलेंगे नहीं। नाउ कमिंग ऑन टू वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट विच इज OFF, बजट बोरोइंग, जिसको OBB भी बोलते हैं, इसको हम ऑफ बजट बोरोइंग भी बोलते हैं, OBB, ऑफ बजट बोरोइंग, वो बोरोइंग जो हमारे बजट में रिफ्लेक्ट नहीं होती है, ठीक है? हमने इनको रीपे किया है, रीपे करने के लिए बजट से ही रिसोर्स निकाले हैं, बट हमारे बजट में ये दिखेंगी नहीं, ठीक है? इसको हम बोलते हैं ऑफ बजट बोरोइंग, बजट के परे की बोरोइंग्स। इसका मतलब क्या है, गवर्नमेंट की कुछ हिडन लाइबिलिटीज रही होंगी, तभी तो बजट में नहीं दिखाई जा रही है ये बोरोइंग्स, राइट? देयर मस्ट हैव बीन सम हिडन लाइबिलिटीज ऑफ गवर्नमेंट विच दे आर नॉट शोइंग टू अस, दैट इज वाई इन बजट दे आर नॉट प्रोजेक्टिंग दीज बोरोइंग्स एंड दे आर नॉट टेकन डायरेक्टली बाय गवर्नमेंट। ओके, ये पॉइंट याद रखना, दे आर टेकन नॉट बाय गवर्नमेंट डायरेक्टली, बट कोई पब्लिक इंस्टीट्यूशन गवर्नमेंट के डायरेक्शन पे ये बोरोइंग लेती है, तभी तो बजट में नहीं दिखा जा रहा। रिपेमेंट के टाइम पे तो बजट से ले रहे हो पैसे, बट शो नहीं कर रहे हो, बिकॉज गवर्नमेंट इज डायरेक्टिंग सम पब्लिक इंस्टीट्यूशन टू टेक दिस लोन, सो दैट देयर बोरोइंग्स आर नॉट इंक्रीजिंग। इसका अकाउंटेबिलिटी पे नेगेटिव इम्पैक्ट तो पड़ेगा अगर OBB बढ़ रहा है, क्यों? क्योंकि फिर गवर्नमेंट पे थोड़ा सा ट्रस्ट इशू होने लगेगा ना, कि ट्रांसपेरेंसी ही नहीं है, देर इज नो ट्रांसपेरेंसी, यू आर नॉट शोइंग इट टू द पीपल, राइट? दैट इज नोन एज ऑफ बजट बोरोइंग। और अभी रिसेंटली सेंटर फॉर सोशल एंड इकोनॉमिक प्रोग्रेस ने ऑफ बजट बोरोइंग्स पे रिपोर्ट भी निकाली है, दैट दे आर इंक्रीजिंग, ऑफ बजट बोरोइंग इंक्रीज हो रही है। सो अगेन, इफ दे इंक्रीज, दैट मीन्स नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन अकाउंटेबिलिटी, दैट शुड नॉट बी डन। और देखो, हमें नॉर्मली तो पता नहीं चलेगा इन बोरोइंग्स के बारे में, बट दीज रिपोर्ट्स हेल्प अस टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट गवर्नमेंट इज टेकिंग एज लोन, है ना? सो दिस वॉज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स टू स्टडी। ऐसे हम और करंट अफेयर्स बेस्ड टॉपिक्स लाते रहेंगे, बट मैं आज कुछ होमवर्क देने वाली हूँ आपको। द होमवर्क इज गिवन इन द कॉमेंट सेक्शन इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड यू गाइज हैव टू सॉल्व द होमवर्क। होमवर्क तो सॉल्व करना पड़ेगा, कोई रिस्पाइट नहीं है, बट आफ्टर सॉल्विंग द होमवर्क आई मेंटेन अकाउंटेबिलिटी इन माई क्लास। मेरी क्लास में अकाउंटेबिलिटी है, ऑफ बजट बोरोइंग यहाँ पर नहीं होगी। सो यू हैव टू शेयर योर स्कोर्स इन द कॉमेंट सेक्शन एंड आई विल रीड ईच एंड एवरी वन स्कोर, और मैं आपकी एक्यूरेसी भी समझाऊंगी आपको कि कैसे बढ़ानी है, अगर आप अपने स्कोर्स मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताओगे, ठीक है? ओके एवरी वन, टेक केयर। आई विल ऑल्सो शेयर द लिंक वेयर यू कैन एक्सेस दीज क्लास नोट्स एज वेल। अपने डैशबोर्ड में जाके मैं दिखाती हूँ कैसे। सुपर कलाम पर गए, अपने डैशबोर्ड में जाएंगे, डैशबोर्ड में जाने के बाद लाइब्रेरी में जाएंगे, ये जो ये सेकेंड ऑप्शन है ना, ये लाइब्रेरी का है, यहाँ पर जाएंगे। अपने लाइब्रेरी में जब जाएंगे आप, तो बिल्कुल डाउन में जाकर आप देखोगे कि यहाँ पर करंट अफेयर्स पावर रैपअप लिखा हुआ है, ठीक है? यहाँ क्लिक करना है और देखो ये पावर रैपअप हो गया। पॉलिटी पे क्लिक करेंगे, पॉलिटी के सारे क्लास नोट्स यहाँ मिलेंगे, क्लास लेक्चर मिलेगा आपको यहाँ पर, होमवर्क मिलेगा आपको यहाँ, देखो सारे नोट्स, एवरीथिंग इज अपलोडेड, क्लासेस आर हेयर, क्लास टेस्ट इज ऑल्सो हेयर। ज्योग्राफी में जाएंगे, सेम चीज है, नोट्स भी हैं सारे हमारे, मैं नोट्स भी दिखा देती हूँ, कितने प्यारे नोट्स बने हैं, है ना? एंड क्लास टेस्ट भी है, क्लास लेक्चर भी है, इंपॉर्टेंट प्लेसेस इन न्यूज वी हैव कवर्ड सो फार, तो एवरीथिंग इज प्रोवाइडेड ओवर हियर ऑन superkalam.com इन योर डैशबोर्ड, ठीक है? ओके, थैंक यू सो मच एवरीवन, बाय बाय, टेक केयर।